नवाब। सबसे पहले आज की अहम खबर। जी नाजरीन, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सैलाब से मुतासरा सिख कम्यूनिटी से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अक़लियतों और उनके मजहबी मुकामात का तहफ़्फ़ुज़ रियासत और इसके इदारों की ज़िम्मेदारी है। पाकिस्तान अपनी ज़िम्मेदारी अदा करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा। सैलाब से मुतासरा तमाम मुकामात को असल हालत में बहाल किया जाएगा। पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात यामा ESPR के मुताबिक फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने पंजाब के सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा किया। फील्ड मार्शल ने सियालकोट सेक्टर शकरगढ़ नारोवाल करतारपुर का भी दौरा किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का इस्तकबाल कोर कमांडर गुजरांवाला ने किया। आर्मी चीफ के दौरे का मकसद सैलाब की सूरत हाल, रेस्क्यू रिलीफ इकदाम का जायज़ा लेना था। फील्ड मार्शल को मौजूदा सूरत हाल और बारिशों के आइंदा सिलसिले के लिए तैयारी पे ब्रीफिंग दी गई। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने इलाके के मुतासरा सिख बिरादरी से मुलाकात में बातचीत भी की। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि अक़लियतों और उनके मजहबी मुकामात का तहफ़्फ़ुज़ रियासत और उनके इदारों की ज़िम्मेदारी है। पाकिस्तान अपनी ज़िम्मेदारी अदा करने में कोई कसर ना छोड़ेगा। सैलाब से मुतासरा तमाम मुकामात को असल हालत में बहाल किया जाएगा। दरबार साहब करतारपुर को तरजीही बुनियादों पर असल हालत में बहाल किया जाएगा। सिविल इंतज़ामिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू में आर्मी चीफ ने बरवक्त और फ़ाल इक़दामात की तारीफ़ की। आर्मी चीफ ने मुतासरा इलाकों में फ़ौजी जवानों और सिविल इंतज़ामिया के मरबूत और अंतक काविशों को सराहा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने फ़ौज जवानों से भी बातचीत की। फील्ड मार्शल ने जवानों के बुलंद हौसले, पेशेवराना तैयारी और कौम की खिदमत के अज़म को सराहा। फील्ड मार्शल के रेस्क्यू रिलीफ ऑपरेशन के दौरान आवाम के लिए खिदमत पे फ़ौजी जवानों